नमस्कार, मैं हूं मान सिंह और नागदा जंक्शन जिला उज्जैन मध्य प्रदेश से गौमूत्र चिकित्सक एवं प्राणी खिलर। आज आपके सामने एक बहुत बड़ी से बड़ी बीमारी का तोड़ लेके आया हूं, वो भी अपने घरेलू नुस्खे से। और बड़ी से बड़ी बीमारी क्या है? खांसी, जिससे लोग बहुत परेशान होते हैं। खांसी से कफ, जकड़न, टीबी, पीलिया, लीवर खराब होना, बहुत सारी बीमारी इस खांसी से जुड़ी हैं। ये पर्सनल केवल खांसी नहीं है। जब समय खांसी आती है और भयानक खांसी जब चलती है, आदमी की सूझबूझ तक खत्म कर देती है और इससे बड़ी से बड़ी बीमारियां शरीर के अंदर बन के तैयार हो जाती हैं। छोटा सा नुस्खा आज मैं आपके सामने पेश करना चाहता हूं। उस छोटे से नुस्खे में है क्या? ये जो अपनी बड़ी इलायची आती है, हर घरों में लगभग मसाले में रहती हैं, पर अब लोग मसाले कहाँ वापरते हैं? सब पिसा हुआ मसाला वापरते हैं। खड़े मसाले में हर घर में रहती थी। तो बड़ी इलायची को करना क्या है? उसको आग में भूंज लेना या तवे में अच्छे ढंग से उसको भूंजना। इसके बाद में उसको बारीक पीस करके और 1-2 चुटकी या 1 चुटकी, बच्चे हों तो कम और बड़े हों तो थोड़ी ज़्यादा मात्रा में 2 चुटकी तक ले सकते हैं, चम्मच में डालिए और उसमें 2-4 बूंद शहद मिला करके सुबह शाम सोते टाइम चटा दीजिए। 1-2 घंटे तक पानी न पीने देना। पहली ही खुराक से आपकी खांसी का नामो निशान नहीं बचेगा। लगे ज़रूरत पड़े तो 2-3 दिन ले लेना और ना ज़रूरत पड़े तो पहली ही खुराक से ख़त्म, कोई लेने की ज़रूरत नहीं है। ये बना करके नुस्खा घर में हमेशा रखिए। कभी भी बड़े बूढ़ों या जवानों को हो जाए तो आपको अस्पताल जाने की ज़रूरत नहीं है। नुस्खा अपने घर में तैयार रखा है। जरा सी खराश गले में आए, जरा सी खांसी उठे, आप तुरंत थोड़ी सी लेकर के शहद मिला करके और चाट लीजिए। सोते समय शाम को लीजिए, सुबह को खांसी अलविदा। जरूरत पड़े तो दिन में भी सुबह नाश्ता पानी खाने के बाद में ले सकते हो, फिर 1 घंटे तक पानी नहीं पीना है। तो भाइयों, आपके सामने जो मैंने ये नुस्खा बताया है, एक बार जरूर इसको आजमाना। आप याद करोगे कि इतनी छोटी सी चीज से इतनी बड़ी बीमारी ये कैसे चली गई। जरूरत पड़े गाय माता के पास में जाना, उनको प्रणाम करना, कुछ खिलाना, धीरे धीरे हाथ फिराते हुए उनकी पूंछ की तरफ जाना, उनकी पूंछ लेकर के गले में 5 बार 7 बार ऐसे नीचे को उतार लें। आपका कंठ चक्र तुरंत दूषित एनर्जी से मुक्त हो जाएगा और आपका गला साफ हो जाएगा, खराश खत्म हो जाएगी। गौ माता को प्रणाम करके चले आना। ऐसे दिन में 2-3-4 बार कर लेना, 1-2 दिन लगातार। गौ माता को स्पर्श करते ही तुम्हारी बीमारी तुमसे दूर भाग जाएगी, तुम्हारे पास आने की कभी सोचेगी भी नहीं। धन्यवाद, नमस्कार। आज के लिए बस इतना ही बहुत। और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, बेल आइकन का बटन दबाएं। धन्यवाद, नमस्कार। आज के लिए बस इतना ही काफ़ी। कल फिर मिलेंगे नए नुस्खे के साथ। नमस्कार।